बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दुनिया भर में मुख्तलिफ अनवा अक़साम के परिंदे पाए जाते हैं, जिनको देखकर अल्लाह तबारक व तआला की कुदरत और करिश्मा साजी पर ज़बान पर सुभान अल्लाह तेरी कुदरत के अल्फाज आ जाते हैं। आज की ये मालूमाती वीडियो भी एक ऐसे ही अजीबो गरीब परिंदे के मुतालिक है जिसके बारे में शायद ये मालूमात आप पहली बार सुन रहे होंगे। मालूमात की तरफ जाने से पहले मैं यूट्यूब चैनल पंजाब रंग नज़ारे के प्लेटफॉर्म पर आपको वेलकम करता हूँ और उम्मीद करता हूँ कि आप ये मालूमात पसंद फरमाएंगे। तो आइए आप मालूमात की तरफ चलते हैं। ये सामने जो परिंदा आप देख रहे हैं, इस परिंदे का नाम है प्लेटिपस। ये परिंदा आबी परिंदा भी है, आबी जानवर भी है, मछली की तरह पानी में तैरता है और ज़मीन पे भी रहता है, उड़ता भी है। ज़्यादातर ये जजीरों में, जड़ों, तालाबों के किनारों में रहता है। इस परिंदे को दुनिया भर में एक इर्तिकाई मुअम्मा समझा जाता है, क्योंकि इसकी चोंच बतख जैसी जबकि जिस्म छछूंदर जैसा और कान अंदर होते हैं। ये परिंदा एक ऐसी दरियाफ्त है जिसने इर्तिकाई माहिरीन को भी चकरा कर रख दिया है। और आप भी हैरान होंगे कि ये परिंदा बेशक वक्त थोड़ा सा परिंदा और थोड़ा सा ममालिया और थोड़ा सा अवाम है, क्योंकि ये ना सिर्फ उड़ता है बल्कि पानी में मछली की तरह तैरता भी है। और मज़ीद ये कि ये ना सिर्फ अंडे देता है बल्कि ममालिया जानवरों की तरह अपने बच्चों को दूध भी पिलाता है। यानी यह परिंदा बयाक वक्त अंडे देने के साथ साथ दूध भी देता है, जो इसकी खाल से पसीने की तरह खारिज होता है। प्लेटिपस के बारे में यह हैरानकुन बात पहले ही मालूम हो चुकी है कि इसमें 10 जिनसी क्रोमोसोम्स जो नर या मादा का तयन करते हैं, जो एक्स और वाई क्रोमोसोम के 5 जोड़ों की शक्ल में होते हैं। ये परिंदा ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है। एक मोहतात अंदाजे के मुताबिक प्लेटिपस की नस्ल आज से तकरीबन 5,70,00,000 साल पहले मौजूद थी, जो आहिस्ता आहिस्ता नापैद होती गई और अब यह दरियाफ्त होने वाले थोड़े से परिंदे सिर्फ ऑस्ट्रेलिया
के इलाके में और न्यू गिनी में पाई जाते हैं। वो भी बहुत ही कम तादाद में मौजूद हैं। है ना हैरत वाली बात कि एक जानवर बयाख्त जानवर भी है, परिंदा भी है और खजिंदा यानी आबी जानवर भी है। अगर प्लेटिपस जनियों में परिंदों, ममालियों यानी दूध वाले जानवरों और हवामों में पाए जाने वाले जीन की मौजूदगी फिलहाल किसी इर्तिकाई मामले से कम नहीं, लेकिन जीनियात और इर्तिका के माहिरीन का कहना है कि अगर ये गुत्थी सुलझाकर इस दुनिया में मौजूद बहुत से जानवरों का इर्तिकाई अमल बेहतर तौर पर समझा जा सकता है और ये जो परिंदा नुमा आबी जानवर है मुख्तलिफ तजर्बात से इसकी नस्ल को बढ़ाया जा सकता है।